ओ तेरी खैर साजी ये डराना है बंदे नु। ओ ये करना है जिगर हो, ये आखना ही है। अच्छा जी, कैट्स के बच्चे भी कुछ सोए हुए हैं, ये देखें साजी गर्मी नहीं वजह ना आराम करने पे ना। अच्छा जी, ये तमाम बच्चे जी अभी बुल्स के हैं जी। रेट अभी नहीं पता क्या रेट है इनका, वैसे मैं पता कर लूंगा जी क्या रेट है इनका। छोटे छोटे बत्तख के बच्चे हैं खूबसूरत। ये देखें जी तुर्की शान आ गई जी, बहुत ही खूबसूरत। ये आपको मिलेगा तकरीबन 1000 रुपये का, ठीक है जी। वैसे मार्केट प्राइस इसके 1500 रुपये। क्या बात है जी, क्या बात है जी। फिशे चेक करें जी, माशाल्लाह जी, बहुत ही नहायत ही खूबसूरत। ये चेक करें जी, कॉलेज रोड पे तो भाई जी मेला लगा हुआ है जी यहाँ पे। तो ये चेक करें जी, ओह हो कितने प्यारे पेड़ हैं माशाल्लाह जी। साज ये तितरने बच्चे तितरियों के, अच्छा अच्छा जी। ये चेक करें जी माशाल्लाह जी, कितने खूबसूरत है माशाल्लाह। मैं पहली बार देख रहा हूँ इनको, यकीन करो। ये किस तरह पेड़ है? 700 रुपये का पेड़ है, 700 रुपये का पेड़ है जी। अच्छा जी, ये तकरीबन 2300 रुपये का ये वाला केक देख लें सामने जो पड़ा हुआ, ये वाला 2300 का। ये कितने का इधर वाले जो लगे? ये 4500 के, ये 4500 का जी, वो 3500 का। VIP पेड़ लगे हैं, ये देख लें जी। नाम मुझे नहीं आता इनका क्योंकि मैं ये फर्स्ट टाइम बना रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम माय यूट्यूब चैनल सनी भाई ब्लॉग। सनी सर एक नई ब्लॉग के साथ हाजिर है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह के फजलो करम से होंगे। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जी कॉलेज रोड पर बर्ड मार्केट में, और चलते हैं कुछ इंशाल्लाह आपको मुकम्मल शो कराएंगे जी परिंदों के हवाले से। इंशाल्लाह जो भी बर्ड्स होंगे इंशाल्लाह ताला चलते हैं, और कुछ रेट्स वगैरह भी इंशाल्लाह लेके देंगे, और देखते हैं कि मार्केट में कौन कौन से बर्ड्स आए हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर कमेंट करें, कमेंट में लाजमी बताएं कि वीडियो कैसी लगी है। तो चलते हैं कि वीडियो को स्टार्ट करते हैं जी। ये मैं आ गया हूँ जी बर्ड वाली शॉप पर, ठीक है। चलते हैं जी अंदर वाली साइड पे भी, देखते हैं कि कौन कौन से बर्ड्स आए हैं इंशाल्लाह। ये मैं दुकान में एंटर हो गया हूँ, और माशाल्लाह जी देखें ये क्या कर रहे हैं, क्या बात है जी। ठीक है जी, ये चेक करेंगे, बहुत प्यारा पेड़ लगा हुआ थी बजरी का, ये देखें बड़े साइज में, पिंक साइज में। ठीक है जी, ये चेक करें। इस साइड पे ज़ेब्रा स्विंग लगी है, ये चेक करें। ठीक है जी, ये देखें। ठीक है जी, आगे चलते हैं जी, आगे चल इस साइड पे भी कुछ लगे हैं पेड़। ठीक है जी, जावा के पेड़ हैं, ये देख लें। ठीक है, ये क्या करेंगे, ये देखें जी बहुत ही प्यारा पेड़। ठीक है जी, इसी तरह हम चलते हैं आगे मजीद, ये क्या करेंगे। इस साइड पे भी कुछ बर्ड्स लगे, ये देखें। ठीक है जी, कॉमन वाइट और ब्लैक कॉकटेल। ठीक है जी, ये देखें जी अल्बाइनो। इसके साथ ही आगे चलते हैं, ये देखें येलो रिंग नेक, सिंगल पेयर लगा हुआ है। ठीक है, ये क्या करेंगे आगे, इधर भी एक पेयर लगा है। रेट वगैरह भी इंशाल्लाह आपको लेके देंगे, तो ये देख लें इंशाल्लाह। तमाम बात लगेंगे इधर, उस साइड पे बड़े लगे हैं। ये क्या करेंगे, चलते मजीद आगे। ये क्या करें, क्यों गोला पानी में, ये देखो खाना वगैरह खा रहे जी। इधर भी येलो रिंग नेक लगा हुआ खाने के लिए, ये देखो। ठीक है जी, बड़ा प्यारा पेड़ है। ये क्या करेंगे। ठीक है जी, ये मुकम्मल शॉप है। ठीक है जी, ऑनर बैठे हैं सामने। ओह काकाटू, हाँ मेरे दोस्त, क्या कर रहे हो, ये देखो जी। ठीक है जी, इसके प्राइस ये क्या करें, काकाटू हैवी साइज़ के अंदर है जी, ये देखो। ये क्या करें जी, हैवी साइज़ है, बहुत ही प्यारी चीज़ है। ये क्या करें, तमाम बर्ड्स इंशाल्लाह ताला आपको नज़र आ रहे होंगे, केज में लगे हुए हैं। ये देखेंगे सामने, नंबर वगैरह इंशाल्लाह मैं शेयर कर देता हूँ अगर किसी भाई को ज़रूरत होगा। ठीक है जी, तो आप इसको परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है जी, ये शॉप का कार्ड है। ठीक है जी, ये देख लें, इस्लामी भाई परिंदे एंड कैट शॉप। ठीक है जी, बकाया केजीज भी लगे हुए हैं इंशाल्लाह। अगर कोई भी चीज़ चाहिए तो आप इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। ठीक है, भाई थोड़े मसरूफ़ थे तो मैंने कहा चले कोई चक्कर नहीं, मैं टोटल माल दिखा देता हूँ, उसके साथ ही इंशाल्लाह जो है ना इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप अपना माल ख़रीद सकते हैं।
ये चेक करें। अच्छा जी, बाहर वाली साइड पे ये तमाम केज है, ये देख लें जी, हर साइज़ के केज मिलेगा आपको। ठीक है जी, क्वालिटी वाइज भी माशाल्लाह बेहतरीन है। ये देखें मोटे साइज़ के अंदर है और बहुत ही बेहतरीन माशाल्लाह जो कह सकते हैं आप। केज तमाम केजेस मिलेंगे और हर साइज़ में मिलेगा। ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ब्रीड से लेके और तमाम काकाटू तक, यानी कि आप कह सकते हैं जी भाई के पास पिंजरे अवेलेबल हैं। ठीक है जी, ये देख लें, ये शॉप है, शॉप का एड्रेस भी मैं दिखा देता हूँ, ये चेक कर लें जी, इस्लामी वाइट बर्ड्स। ठीक है, कॉलेज रोड पे शॉप मौजूद है, तो आप इनसे अपना किसी भी चीज़ का जो माल आप परचेज़ कर सकते हैं जी। ये देखें, ये चेक, मैं आपको अंदर से आके ना केजेस भी आपको चेक करा देता हूँ तमाम। ये मैं नीचे वाली साइड पे जा रहा हूँ, ये चेक करें जी, तमाम केजेस लगे हुए हर साइज़ के। ये चेक करें जी, ये चेक करें जी, क्या बात है जी, बेहतरीन माशाल्लाह जी केज है और हर साइज़ के केज मौजूद हैं। ये देखें, बाकी रेट्स वगैरह जो भी होगा वो आप नंबर पर रब्ता कर लेना, नंबर मैंने आपके साथ शेयर कर दिया जी। ये तितरों का जी, ये देख लें, तितर बटेर ये वो, और ये तमाम केज आ गए जी। ये देखें, बहुत ही प्यारे केजेस हैं जी। ये देखें, इनका अपना माल तैयार होता है जी, तो ये मैंने कहा चलें आपके साथ जाते जाते शेयर कर दूं। ये देखें जी, तमाम केजेस शॉप पर मौजूद है। ये देखें जी, बाहर वाली साइड पे कुछ छोटे रंग बिरंगे चूचे नज़र आए मुझे। ये देखें जी, हर रंग के चूचे माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे कलर के अंदर हैं। ये देखें जी, नीचे कुछ कबूतर वगैरह लका जोड़ा। ठीक है जी, ये देख लें। ये देखें जी, एक और बहुत ही प्यारा जोड़ा है जी, शराजी का, शराजी और उसकी मादी है जी। ये चेक करें, ये चेक करें, क्या बात है जी, बेहतरीन भाई जी, मज़ा ही आ गया, यकीन करें। ये देखें जी, ये सामने लका वगैरह भी है, ये लका का पेड़ है, बहुत ही खूबसूरत पेड़ है जी लका का। ये चेक करें जी, गुब्बारा, गुब्बारा कबूतर है, और की पैर चेक करें इसके माशाल्लाह, बहुत बहुत प्यारे पैर लगे हुए हैं जी। ऊपर भी एक और लगा हुआ है, ये फिलिप आ गया जी माशाल्लाह, इसका भी पैर मौजूद है। साथ मुर्गियाँ वगैरह हैं, सील मुर्गी प्योर, साथ में गोल्डन मिस्री चूचे भी मौजूद हैं। तो रेट्स वगैरह भाई से पता करते हैं। और जी इस साइड पर भी देखें माशाल्लाह जी, छोटे चूचे लगे हुए हैं साथ में। ये चेक करें, कितने खूबसूरत हैं। ये चेक करें जी माशाल्लाह जी, पेड़ जो नज़र आ रहा है आपको 3500 रुपये का, ये सामने पेड़, इसके साथ ऊपर मादी 4000 की। बाकी जी ये देख लें जी, बेहतरीन बर्ड्स हैं कॉलेज रोड पे। अच्छा जी, ये देखें कुछ केस पड़े हैं बाहर। शाह जी ये कैट्स के हैं सारे तमाम। ठीक है जी, ये देख लें। अच्छा जी, ये तकरीबन 2300 रुपये का ये वाला केस देख लें, सामने जो पड़ा हुआ ये वाला 2300 का। ये कितने का, इधर वाले जो लगे ये 4500 के, ये 4500 का जी, वो 3500 का, इसमें भी बार्गेनिंग होगी है। ठीक है जी, और रेट्स वगैरह जो है ये आपके सामने। ठीक है जी, ये देख लीजिए, ये चेक करें जी, बड़ा ही प्यारा पपी वाइट कलर के अंदर, बहुत तेरी खैर साजी, ये तो डराना है बंदे वो, ये करना जिगर हो, ये आख नहीं है। अच्छा जी, कैट्स के बच्चे भी कुछ सोए हुए हैं, ये देखें साजी, गर्मी नहीं वजह ना आराम करने पे ना। ये चेक करें, क्या बात है जी, क्या बात है जी, फिशे चेक करें जी माशाल्लाह जी, बहुत ही नहायत ही खूबसूरत। ये चेक करें जी, कॉलेज रोड पे तो भाई जी मेला लगा हुआ है जी यहाँ पे, तो ये चेक करें जी, ओह हो कितने प्यारे पेड़ हैं माशाल्लाह जी, पेड़ चेक करें जी, ये चेक करें जी। ठीक है जी, कोरियम भी पड़े साथ, ये चेक करें जी माशाल्लाह, ये 7500 रुपये का केज है मुकम्मल, विद लाइटिंग भी ऊपर। ये चेक करें जी माशाल्लाह, बहुत पायदार बना हुआ है, डबल स्टेप है, सामान रखने की भी जगह है साथ। ठीक है जी, ये चेक करें, 7.5, 8.5, 11,500 रुपये का तकरीबन तमाम रेट्स के केज आपको यहाँ से मिलेंगे जी फिशिंग के लिए। ये चेक करें जी, फिशिंग एक्वेरियम जो मैंने आपको दिखाया साढ़े, ये चेक करें जी माशाल्लाह जी, ये तितर के बच्चे हैं, ये चूजे के बच्चे साथ, ये तितर ने बच्चे तितरियों के। अच्छा अच्छा जी, ये चेक करें जी माशाल्लाह जी, कितने खूबसूरत है माशाल्लाह, मैं पहली बार देख रहा हूँ इनको, यकीन करो। ये किस तरह पेड़ है, 700 रुपये का पेड़ है, 700 रुपये का पेड़ है जी। शाह जी क्या खाएंगे, ये बाजरे ही खाएंगे या कंगे भी जी। अच्छा जी, कुछ आगे जाने लगे जी मजीद और
ओए होए होए, ये क्या नजर आ गया जी, माशाल्लाह जी। ये देखें जी, ये देखें जी, तुर्किश हैन आ गई जी, बहुत ही खूबसूरत। चेक करें जी, साथ में बतख के बच्चे आ गए। ये चेक करें जी, शौक करें जी मुकम्मल। छोटे छोटे बतख के बच्चे हैं, खूबसूरत। ठीक है जी, आराम कर रहे हैं, बीच में पानी वगैरह भी डाला हुआ है। ये देखें, ये चेक करें, क्या बात है जी। इस तरफ भी कुछ पड़े तुर्किश। ठीक है, ये देखें, ये जी बाहर है जी, कॉलेज रोड की। ये तुर्किश सामने, यहाँ पे छोटे हैन आ गए। ये चेक करें जी। ठीक है जी, ये कोको बैंटम आ गया जी, कोको बैंटम। ये साथ में ये तुर्किश है। इस साइड पे आपको दिखाते हैं जी, दुनिया फाल। ये चेक करें जी, दुनिया फाल। ये चेक करें जी, तमाम पेयर दुनिया फाल, तमाम बच्चे जी अभी बुल्स के हैं जी। रेट अभी नहीं पता क्या रेट है इनका, वैसे मैं पता कर लूँगा जी क्या रेट है इनका। ये चेक करें जी, बहुत ही खूबसूरत है जी। इस साइड पे वाइट कलर की दुनिया फाल है। ये चेक करें, ठीक है जी। इधर कुछ बड़ी बतखें लगी हुई हैं। ये देखें जी, बड़ी बतखें, साथ में दुनिया फाल, साथ में जी बजरी पैरेट्स आ गए। ये तो रुल गए बेचारे, इनका तो रेट ही नहीं है मार्केट में। तकरीबन 700 रुपये से लेकर तकरीबन 1000 रुपये तक ये मिल जाता है। ठीक है जी, उस साइड पे ऊपर भी लगा हुआ कुछ माल, वो चेक करेंगे। ये देखें भाई जी, कॉलेज रोड पे तो सही रौनकें लगी हुई हैं। इस साइड पे क्या पड़ा है, वो तेरी खैर भाई साहब। ये चेक करेंगे, ये चेक करेंगे, नहाई थी खूबसूरत VIP पेड़ लगे हुए हैं। ये देख लेंगे, नाम मुझे नहीं आता इनका, क्योंकि मैं ये फर्स्ट टाइम बना रहा हूँ। काश मुझे इनका नाम पता होता तो मैं आपको बता देता। ये चेक करेंगे, बहुत ही नहायत ही खूबसूरत पेड़ लगे हुए हैं। ये चेक करेंगे, ये चेक करेंगे, क्या बात है। चेक करेंगे एक्वेरियम, ये टेबल वाले हैं। ठीक है जी, ये देख लें, टेबल साइज़ के ये, और 3500 रुपये भाई बता रहे हैं इसका रेट। ये चेक कर लेंगे, ये टेबल वाले हैं। ठीक है जी, ये देख लें, टेबल साइज़ के ये, और 3500 रुपये भाई बता रहे हैं इसका रेट। ये चेक कर लेंगे, जो जो साइज़ ऊपर जाएगा साथ में रेट्स ऊपर होंगे। ठीक है जी, ये देख लें, बार्गेनिंग भी हो जाएगी इंशाल्लाह, कोई फिक्स प्राइस नहीं है। और ये साइज़ देख लें आप, मुख्तलिफ साइज़ की एक्वेरियम है। ये चेक करें। अच्छा जी, ये देख लें, केजीज आ गए कुछ, बहुत बेहतरीन है माशाल्लाह जी। ये आपको मिलेगा तकरीबन 1000 रुपये का। ठीक है जी, वैसे मार्केट प्राइस इसके 1500 रुपये। ये आपको तकरीबन 1000 में मिल जाएगा ये। इसके अलावा ये इस साइड पे पड़े हैं कुछ, ये थोड़े डिज़ाइनिंग है। ठीक है, ये खूबसूरत बने हुए माशाल्लाह। ये आपको मिलेंगे, ये कितने का, तकरीबन 2500 का सर। ये 3000 का जी। खूबसूरती देख लें माशाल्लाह जी, बहुत प्यारा है जी। अच्छा, ये तितर तितरियों के लिए होते हैं ये, काले तितर के लिए। ठीक है, ये देखने की डिज़ाइन दूसरा इसके साथ एक और है। ये 2500 रुपये का। ठीक है, सामने वाला ये स्टैंड का क्या मकसद, स्टैंड। अच्छा, नीचे स्टैंड बना हुआ, ये देख लेंगे, ये स्टैंड वाला, ये भी 2500 का, 2800 रुपये का। ये 2000 का है, वो 2800 का है। इसी तरह तकरीबन जो है ना, खूबसूरती के हिसाब से पैसे और डिज़ाइन के हिसाब से जी पैसे इसके जो है ना बढ़ जाते हैं। ये तमाम भाई के पास पड़े हैं, अगर किसी भाई ने रब्ता करना है तो जी ये देख लें जी। इस साइड पे भी लगे हुए हैं। ठीक है, जो सही कोई कार्ड है, नंबर शंबर 0311 519 82 19 नाम भाई का कामरान भाई का। ठीक है जी, ये देख लें, ये शॉप है भाई की, और ये कॉलेज रोड पे दुकान है। जैसे ही आप कॉलेज रोड आएंगे, भाई को कॉल मार के तो इंशाल्लाह आप अपना माल वगैरह परचेज कर सकते हैं जी। ये देख लें, खूबसूरती के पैसे हैं ये तमाम। ये मशीनी है या हाथ से तैयार हो, ये टोटल हाथ से तैयार होता है। ठीक है जी, हैंडमेड है जी टोटल। ये देख लें, ठीक है जी, चलते हैं मजीद आगे भी। सर जी, सबसे छोटा केज दिखाता हूँ आपको। ये चेक करें जी, सबसे छोटा केज जी, सिर्फ मैंने भी पता किया है जी, 250 बता रहे हैं जी इसका। ठीक है, 250 रुपये इसका रेट है। ये चेक करें, बहुत ही खूबसूरत है जी। ये चेक करें, ठीक है जी। बर्ड्स वगैरह कहीं ट्रांसफ़र करते हैं ना आप, ठीक है जी, एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट करने के लिए तो ये केज इस्तेमाल होता है। बाकी बड़े केजेस भी हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। ये देख लें, और बाहर मुर्गे वगैरह कर भी ये देख लें, डिज़ाइनिंग वाले हैं। ठीक है जी, सादे भी हैं और डिज़ाइनिंग में भी पड़े हुए। ये चेक करें, छोटा एक्वेरियम है तकरीबन। ये देखें जी, ठीक है जी, 2 फुट होगा तकरीबन मेरे अंदाजे से। 4000 रुपये भाई इसका रेट बता रहे हैं, साथ में बड़े भी लगे हैं। ये देख लें, ये भी तकरीबन 4000 का है।
अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दें, कमेंट में लाजमी बताएं वीडियो कैसी लगी। इसी के साथ इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।